एबे एबे आंचलिक पाणीपाग विभाग पक्षर एक बड़ खबर सामना को आसी। सूचना अनुसार गुरुचाप बलय सक्रिय शीत बढ़िबो। एही सब जिले में हालुकारू मध्यम धरणर वर्षार संभावना। तेबे आगकू केउ जिला को केते प्रतिशत वर्षा हेबो, केउ जिला को एहार प्रभाव अधिकरू अधिक मात्रा रहिबो ता नै संपूर्ण अपडेट जानिबा। किंतु ता पूर्वरु वीडियो गुटे लाइक करंतु, सांगसाथी मानक सहित अधिकरू अधिक मात्रा शेयर करंतु। आपण माने जदि आम चैनल रे प्रथम थर पई वीडियो देखुथांती ताले एबे ही सब्सक्राइब करी बेल आइकन को ऑन करी रखंतु, जहा द्वारा जेबे भी जे कोनोसी पाणीपागर लेटेस्ट अपडेट आपण माने सर्वप्रथम आम चैनल रे पाई परिबे। ताहले लेट न करी चलंतु खबर उपर नजर पकाइबा। तेबे सूचना अनुसार राज्य में आसंता 13 तारिख जाए पाग सुखिला रहिबो। गत 24 घंटा मध्य मालकानगिरी, कोरापुट, रायगड़ा, गजपति, गंजाम, कंधमाल, ढेंकानाल, जाजपुर, केन्दुझर, भद्रक, बालेश्वर, मयूरभंज जिले में हालुकारू मध्यम धरणर वर्षा हेबा नै भुवनेश्वर पाणीपाग केन्द्र पक्षर पूर्वानुमान करिछि। वर्तमान राज्यर अधिकांश स्थान में राति तापमात्रा स्वाभाविक तुलन में 2 ରୁ 4 डिग्री अधिक रही। तेबे देशर मध्य भाग एक गुरुचाप बलय सक्रिय हेउथिबारु राज्य मध्य को उत्तर पश्चिम तथा उत्तर दिगरु शुष्क थंडा वायु प्रभावित हेबार संभावना रही। एहार प्रभाव में आगामी 2 दिन मध्य राति तापमात्रा 2 ରୁ 3 डिग्री ह्रास पाइबार संभावना रही बोली पाणीपाग केन्द्र पक्षरु कुहाଯାଇଛି। अन्य पक्षर सप्ताहक मध्य विशेष थंडा हेब नाही बोली पाणीपाग विशेषज्ञ प्रोफेसर सुरेंद्रनाथ पशुपालक कहिसेंति। एहा सहित दीपावली रे पाग भल रहिबो, किंतु 17 तारिख रु दक्षिण उपकूल रे पाग मेघुआ रहिबो। बुधवार ठारे भुवनेश्वर समेत उपकूल अंचल रे तापमात्रा 1.5 डिग्री को खसिबो। 10 तारिख रु पुणी राति तापमात्रा रे बढ़िबो बोली भुवनेश्वर आंचलिक पाणीपाग केन्द्र पक्षरु पूर्वानुमान करा जायछि। तबे आपण माने वर्तमान वीडियोटी को केउ जिल्ला रु देखुछन्ति एवं आपणक जिल्लार पाग किपरि अछि ता कमेंट माध्यम रे हमकु जणांतु। जय जगन्नाथ।